अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्यूटी बेसिक बाय कोमल। आज की वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए बनाई है जिनको ऑयली हेयर का इशू होता है। आप देख सकते हैं मेरे पास ओरिफ्लेम स्वीडन का लव नेचर का शैम्पू है जो ऑयली बालों के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिसका फुल नेम है लव नेचर शैम्पू फॉर ऑयली हेयर। पहले मैं आपको प्रोडक्ट की डिटेल बताती हूँ। ये 250 ml की बोतल है, ट्रांसपेरेंट है ये इस तरह से। पोलैंड में ये प्रोडक्ट बनी हुई है और एक्सपायरी इसके ऊपर मेंशन है। ये प्लास्टिक बोतल में है। इसकी अच्छी बात ये है कि मटेरियल अच्छे होने की वजह से प्रोडक्ट लीक नहीं होती। इसके ऊपर इस तरह से कैप है जिसको हम इस तरह से ओपन करते हैं। ये कंपनी की तरफ से सील्ड प्रोडक्ट आती है। यहाँ से आपको इसको बाहर से खोलना पड़ता है। इसकी फ्रेगरेंस की अगर बात करें तो जो इसकी खुशबू है वो जस्ट लाइक नीम के पत्ते होते हैं उससे मिलती जुलती है। अच्छी है फ्रेगरेंस इसकी। और इसका टेक्सचर और कलर आपको नज़र आ ही रहा होगा बोतल में से। इसमें दो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं जो बोतल पे लिखे भी हुए हैं, लेमन एंड नेटल। फर्स्ट में हम लेमन की बात करते हैं तो लेमन में विटामिन सी होता है जो हमारी हेयर ग्रोथ को बूस्ट करता है, हेयर फॉल को कंट्रोल करता है और जो हमारे बालों में एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसे ख़त्म करता है। और नेटल की बात करें तो नेटल एक जड़ी बूटी है। ये भी स्कैल्प को क्लीन करती है, बालों को शाइनी और हेल्दी करती है और ये भी ऑयल को कंट्रोल करने में हेल्प करती है। इस शैम्पू का बेसिकली पर्पस ये है जिनको बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल का मसला रहता है। अक्सर समर्स में बालों में बहुत ज़्यादा पसीना आ जाता है जिससे बाल बहुत चिपचिपे हो जाते हैं, तो वो ये प्रोडक्ट यूज़ करके देखें। मैं खुद भी ये प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ लेकिन मैं सिर्फ समर्स में ही यूज़ करती हूँ। ये वन टाइम में ही आपके बालों से ऑयल को निकाल देता है और आपके स्कैल्प को बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर देता है। लेकिन इसको लगाने के बाद आप कंडीशनर ज़रूर लगाएं ताकि ऑयल निकलने के बाद अगर आपको अपने बाल थोड़े से ड्राई फील हो रहे हों तो कंडीशनर की वजह से वो सॉफ्ट हो जाएं। एक बात मैं और नोट करवाती हूँ कि नॉर्मल या ड्राई हेयर वाले इसे बिल्कुल भी यूज़ ना करें। हाँ, अगर वो यूज़ करना चाहें तो अगर जिनके बाल नॉर्मल हैं और वो ऑयलिंग करते हैं तो अक्सर वो जब शावर लेते हैं तो जो भी शैम्पू लगाएं इतनी जल्दी ऑयल सही से बालों से नहीं निकलता, तो वो ये यूज़ कर सकते हैं। ये शैम्पू एक दफ़ा में ही ऑयल को बालों से निकाल देगा। आपको 2 या 3 दफ़ा शैम्पू यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होगी। इस शैम्पू का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। तो अगर आप इस प्रोडक्ट को बाय करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में मैंने फेसबुक पेज का लिंक मेंशन किया है जहां से आप ये प्रोडक्ट ओरिजिनल अवेल कर सकते हैं। काइंडली मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। कैश ऑन डिलीवरी भी आप अवेल कर सकते हैं ऑल ओवर पाकिस्तान। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ गुड डे, गुड बाय।